कभी लगा कि किसी ने तुम्हारा नाम पुकारा, लेकिन पीछे मुड़कर देखा तो वहां कोई था ही नहीं। भीड़ में अपना नाम सुनते ही ध्यान चला जाता है। कभी कभी दिमाग अधूरी आवाज को पहचानता है, जैसे तुम्हें लगा कि किसी ने तुम्हारा नाम पुकारा। हमारा दिमाग आवाज को अलग तरह से इंटरप्रेट करता है। यह एक सामान्य मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है। हम सब इस अनुभव से गुजरते हैं।